الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة وقال تعالى في مقام آخر إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال تبارك وتعالى وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَشْرَفُ أُمَّتِي حَمَلَةُ الْقُرْآنِ وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اسٹیج پر جلوہ افروز حضرات علماء کرام حضرت مولانا مفتی احتشام الحق حق صاحب معتمد جامعہ فاروقیہ اور مدرسہ عربیہ صفہ نور النساء للبنات اور اس ادارے کے بانی و محتمم حضرت مولانا حافظ و قاری عبدالصمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ اس ادارے کے ذمہ دار نگران تعلیمات حضرت مولانا محمد اظہر الحق صاحب عثمانی دامت برکاتہم العالیہ آج کے اس عظیم الشان جلسہ حاضر میں مہمان خصوصی تشریف لائے محترم المقام عالی جناب محمد فیاض الدین صاحب مالک ہچ کے جی این گروپ بیدر محترم المقام عالی جناب سید شمش الدین صاحب اور اسی طرح حیدرآباد سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مشفق و مربی محترم المقام علی جناب الحاج محمد مرزا شفیع اللہ بیگ صاحب معزز سامعین کرام عزیز طلبہ و طالبات پس پردہ سننے والی میری مائیں اور بہنیں آج کا یہ عظیم الشان جلسہ تکمیل القرآن کی سعادت حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد کا تحفہ پیش کرتا ہوں اور اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ان کے تکمیل قرآن کی برکت سے سعادت قرآن کی عظمت کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرمائے عمروں میں برکتیں عطا فرمائے اور زندگی کے ہر موڑ پر اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے بہت قیمتی باتیں بڑی قیمتی تقاریر ان معصوم بچوں اور بچیوں سے ہم سن رہے تھے اور قیمتی اشعار بھی وہ پیش کر رہے تھے جن اشعار کو میں نے نوٹ کرا پھر سے آپ کے سامنے دہرا کر
अपनी बात का आगाज करना चाहता हूं। इलाही रौनक इस्लाम के सामान पैदा कर, इलाही रौनक इस्लाम के सामान पैदा कर, दिलों में मोमिनों के उल्फत कुरान पैदा कर, दिलों में मोमिनों के उल्फत कुरान पैदा कर, नसीमे सुबह अमन आफियत हर सौ पुकार आई है, मुबारक हो अब गुलशन में कुरानी बहार आई है, दुनिया ने दीन को भुला रखा है, दुनिया ने दीन को भुला रखा है, गफलत की नींद सुला रखा है, गफलत की नींद सुला रखा है, इस दौर में खुश नसीब हैं वो अकबर, इस दौर में खुश नसीब हैं वो अकबर, जिसने कुरान को खुला रखा है, है कौले खुदा कौले मोहम्मद फरमान न बदला जाएगा, है कौले खुदा कौले मोहम्मद फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना नाक लेकिन कुरान न बदला जाएगा। आज का ये अजीम शान जलसा तकमील कुरान मजीद के उनवान से मुनक्किद किए हैं, चंद बातें आप हजरात की खिदमत में गोशे गुजार करूं, आपके दामन में कुछ बातों को निछावर करूं, ताकि बंदे को और आपको सुनकर इस पर अमल करने की अल्लाह ताला तौफीक और सआदत अता फरमाए। मेरा और आपके आखा ने फरमाया, पैगंबर दो जहां मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा, दुनिया में सबसे बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखाए, दुनिया में सबसे अच्छे लोग वो हैं जो कुरान को सीखे, जो कुरान को पढ़े और दूसरों को पढ़ाए, दुनिया में सबसे अफजल वो लोग हैं जो कुरान को पढ़े और दूसरों को सिखाए। मेरा और आपके आका ताजेदार मदीना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह तबारक व तआला ने 23 साल के अरसे में इस कुरान मजीद को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने अक्दस पर अल्लाह तबारक व तआला ने इस कुरान को नाजिल किया, और ये कुरान मजीद सीना बसीना होते हुए एक सीने से दूसरे सीने में अल्लाह तबारक व तआला मुंतकिल कर रहे हैं, और कयामत तक और रहती दुनिया तक इस कुरान के अंदर कोई तब्दीली ला नहीं सकते, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानी किताबें और अल्लाह ताला नाजिल फरमाए थे, तौरात ये आसमानी किताब है, इंजील ये आसमानी किताब है, ज़बूर ये आसमानी किताब है, लेकिन उन मज़ाहिब के मानने वालों के पास, तौरात के मानने वालों के पास, इंजील के मानने वालों के पास, ज़बूर के मानने वालों के पास आज जिस तरह वह आसमानी किताब नाजिल हुई थी उसी के रूबरू उस तरह की किताबें उनके पास महफूज नहीं है। लेकिन मेरे और आपके आका पैगंबर दो जहां मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह तबारक व तआला ने जिस अंदाज में और जिस शक्ल में अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया था उसी शक्ल में कुरान मजीद मौजूद है, और कयामत तक इस कुरान के कोई अल्फाज में, कोई जेर जबर में, कोई पेश में कोई तब्दीली ला नहीं सकते। दुनिया के अंदर आसमानी किताबें आई, उसके अंदर तहरीफ हुई, उसके अंदर तब्दीली हुई, लेकिन कुरान ऐसी किताब है, कुरान मजीद ऐसी किताब है जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने जिम्मे ली है, अल्लाह ने अपने जिम्मे ली है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, अल्लाह ने कुरान को उतारा, अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया, और इसकी जिम्मेदारी अल्लाह ने खुद अपने जिम्मे ली है, और ये कुरान का खुला मौजज़ा है। मेरे शेख कुदरे आलम हजरत पीरुल फकार साहब मुजद्दिद दामत बरकातुल आलिया ने अपनी तसानीफ के अंदर कई कुरान मजीद के, कई कुरान के वाकयात को हजरत ने तहरीर फरमाए हैं। रूस की एक कंपनी है जो कराची में वो कंपनी डाली गई, हजरत के बहुत खास दोस्त इंजीनियर उस कंपनी में काम करते, और वो कंपनी वहां से
कराची से मुंतकिल हो गई और मास्को चले गई, तो हजरत के जो दोस्त इंजीनियर थे वो कराची से मुंतकिल होकर मास्को चले गए और वहां गेस्ट थे, वहां मेहमान बनकर चले गए। तो उस मास्को के अंदर तमाम कुरान मजीद जो भी पढ़ते कुरान मजीद को मिटा देते और कुरान मजीद को जला देते, और मसाजिद थे उन मसाजिद को लाग कर दिए, उन मसाजिद को खुफल लगा दिए, और जो मसाजिद थे उसको गोदाम की शक्ल बना दिए। कोई मसाजिद वहां पे नमाज पढ़ने के लिए मुहैया नहीं करते थे। तो ये हजरत के जो दोस्त थे वहां मास्को पहुंचे, तो जुमा का दिन आया, जुमा के दिन वह नमाज पढ़ने के लिए वहां के लोगों से मुलाकात की, पूछा कि मुझे नमाज जुमा पढ़ना है, यहाँ मस्जिद करीब है। तो उन्होंने कहा कि सिर्फ दो मस्जिदें हैं जो आने वाले गेस्ट के लिए खुली छोड़ी है और उसको भी लॉक है, बाकी सारी मस्जिदों को बंद कर दिया गया है, गोदाम बना दिया गया है। तो उन्होंने कहा कि चलो, हमने हमारे मुल्क में रहते हुए हमने कभी नमाज कजा ना की, ना जुमा छोड़ी, ना पांच वक्त की हमने नमाज तर्क किए। तो उनको जुमा का पढ़ने का दिल में शौक और जुमा अदा करने का जज्बा था। तो उन्होंने फौरन वहां के लोगों से मुलाकात की, तो कहा कि फला करीब में मस्जिद है। तो मस्जिद के पास गए, देखा कि मस्जिद को खुफल लगा हुआ है, मस्जिद को खुफल लगा हुआ है। लोगों से पूछा कि मस्जिद की चाबी किसके पास है, बताया कि पड़ोस में साहब रहते हैं, उनके पास इसकी चाबी है। तो गए और जाकर उनसे चाबी मांगे, और मांगकर लेकर आए तो उन्होंने कहा कि आप मस्जिद में नमाज खामोश पढ़े, अगर कोई यहां की पुलिस आपको देख ले तो आपको गिरफ्तार कर लेगी, कोई पुलिस आपको देखे तो गिरफ्तार कर लेगी, आपको पकड़ कर लेकर जाएगी। उन्होंने कहा कि कोई परवाह नहीं। उन्होंने चाबी लिए और आकर मस्जिद को खोला, सफाई की और बा आवाज बुलंद अजान कहे, बा आवाज बुलंद अजान कहे। जैसे ही वह अजान देकर नमाज पढ़ रहे थे तो पूरे के पूरे घरों से लोग बाहर निकल कर आए और आकर उनको देखना शुरू किए। उनको देख रहे थे, ऐसे देख रहे थे कि कोई एक अजनबी काम कर रहे हैं। उसके बाद उन्होंने जुमा के लिए तो लोग नहीं आए, उन्होंने जोहर की नमाज अदा की है। जोहर की नमाज पढ़कर जैसे ही बाहर निकल रहे थे तो लोग उनको देख रहे थे, उसमें से एक बच्चे ने कहा कि आप हमारे घर चलिए, आप हमारे मेहमान बन जाइए, आप हमारे मेहमान बन जाइए। तो उन्होंने बहुत दरख्वास्त की, तो उनके घर मेहमान बन गए, घर चले गए। घर में गए तो उन लोगों ने उनका बहुत अच्छा इस्तकबाल किया और उनके सामने बहुत सारी खाने की चीजें लाकर रखे, उन्होंने उनके साथ बैठकर खाए पिए। छोटे छोटे बच्चे थे, उनके सामने आकर बैठ गए, करीब बैठ गए, उनके पीछे बड़े मर्द जो हजरात थे वो पीछे बैठ गए, उसके पीछे औरतें खड़ी हो गई। तो जो इंजीनियर साहब थे उन्होंने उन बच्चों से पूछा कि बेटे तुम्हें कुरान पढ़ना आता है? तो बच्चे चुपके से मुंडिया हलाना शुरू किए, आता है आता है। उन्होंने कहा कि अपने जेब में छोटी पॉकेट साइज कुरान मजीद थी, वो निकालकर उनके सामने पेश किए और उन बच्चों के सामने पेश करने के बाद कहा कि यहां से पढ़ो, यहां से पढ़ो। वो बच्चे नहीं पढ़ पा रहे, कह रहे हैं तो हम कुरान पढ़ना आता है, लेकिन उनको बता रहे हैं कि यहां से पढ़ो, यहां से पढ़ो, वो बच्चे पढ़ नहीं पा रहे। उसके बाद उन्होंने कुरान मजीद की एक आयत पढ़कर उन बच्चों के सामने सुनाई। कौन सी आयत? सूरह तहरीम की आयत पढ़कर सुनाए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा। जैसे ही उन्होंने इस कुरान पाक की तिलावत की आयत को पढ़े, फौरन वहां से बच्चे कुरान करीम को पढ़ना शुरू कर दिए। देख रहे थे कि उससे पहले उन्होंने कहा कि यहां से पढ़ो, यहां से पढ़ो, नहीं पढ़ रहे बच्चे। जैसे ही उन्होंने कुरान की आयत पढ़कर सुना दिए तो फौरन कुरान को पढ़ना शुरू कर दिए और उन्होंने सुनते रहे सुनते रहे। फलाने बच्चे को पढ़ने के लिए कहे तो फलाना बच्चा पढ़ना शुरू कर दिया,
उसके बाद उनके वालिद मुस्कुराते हुए कहने लगे, उन मेहमान से कहने लगे कि बात दरअसल ये है कि हमारे इस मुल्क में कुरान मजीद तहरीरी शक्ल में नहीं है, तहरीरी शक्ल में नहीं है, और इनको कोई तहरीरी शक्ल में कुरान मजीद नहीं पढ़ा सकते। पहले के जो हुफाज थे हमारे इस मुल्क के अंदर, कोई टेलरिंग का काम कर रहे हैं, कोई मैकेनिक का काम कर रहे हैं, और हमारे बच्चों को वहां हम उस बहाने भेज देते हैं, उन बच्चों को कुरान करीम की आयतें जबानी याद दिला देते हैं, कुरान करीम की आयतों को जबानी याद दिला देते हैं। जिस तरह नाबीना शख्स कुरान करीम को बगैर देखे पढ़ते हैं, हमारे बच्चे भी इसी तरह कुरान मजीद को बगैर देखे पढ़ते हैं। मेरे अजीज दोस्तों, यह कुरान करीम का मौजजा है, जहां कुरान को देखकर नहीं पढ़ने देते, अल्लाह तबारक व तआला उनके सीनों में अल्लाह कुरान को महफूज कर रहे हैं, और कयामत तक अल्लाह तबारक व तआला ने इस कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी ले ली है। और जो लोग इन कुरान करीम के पढ़ने वालों को मोहब्बत की नजर से देखते हैं, और जो लोग इन कुरान करीम के पढ़ने वालों पर खर्च करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इनके मालों में कभी कमी नहीं करते, इनकी दौलत को अल्लाह तबारक व ताला कभी खत्म नहीं फरमाते। हजरत सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह इस मुल्क के बहुत बड़े बादशाह गुजरे हैं, वो गजनी के रहने वाले थे। इनके वालिद का वाकिया भी बड़ा अजीब है, लेकिन सुल्तान महमूद गजनवी, सुल्तान नाम ही एक ऐसा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस नाम के अंदर एक अजीब किस्म की जासूबियत रखी है, और सुल्तान वो है जो बादशाह हुआ करते हैं, जो दिल के भी बादशाह होते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको माल देते हैं तो माल के भी बादशाह हुआ करते हैं। अभी चंद दिन पहले हमारे शहर बीदर के अंदर हजरत हमारे अलहाज मोहम्मद फैयाजुद्दीन साहब HKGL, आपके वालिदे बुजुर्गवार का डेढ़ महीना पहले इंतकाल हुआ। आपके वालिद का नाम भी ख्वाजा सुल्तान, तो इन्होंने अपने वालिदे मोहतरम के नाम से एक इदारा कायम किया, जिस इदारे का नाम दारुल उलूम ख्वाजा सुल्तान रखा रहमतुल्लाह अलैह। तो अल्लाह तबारक व ताला ने सुल्तान महमूद गजनवी के दिल में तीन बातें खटकती रहती थी, तीन बातें उनकी जिंदगी में खटकती रहती थी, हमेशा खटकती रहती थी। एक बात उनके दिल में यह खटकती थी कि मैं सुबुक्तगीन का बेटा हूं, और सुबुक्तगीन जो बाद में बादशाह बने, पहले सिपाही थे, बाद में बादशाह बने, क्या मेरे वालिद का नसब सही है या नहीं। और दूसरी बात इनके दिल में यह खटकते रहती थी कि दुनिया के अंदर सबसे अफजल लोग कौन है, सबसे अफजल लोग कौन है। और तीसरी बात सुल्तान महमूद गजनवी के दिल के अंदर यह बात खटकती थी कि मुझे अभी तक ख्वाब में सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत नसीब नहीं हुई। ये तीन बातें इनके दिल में खटकती रहती थी। एक मर्तबा काफिले के साथ जा रहे थे, रास्ते में चल रहे थे, देखा कि एक तालिबे इल्म, दीनी मदरसे में पढ़ने वाला तालिबे इल्म अपनी किताब को खोले हुए मोहल्ले के एक घर के पास, एक दरवाजे के पास, जिस दरवाजे से रोशनी आ रही थी, उस रोशनी में अपनी किताब का मुताला कर रहा था। सुल्तान महमूद गजनवी की नजर उस तालिबे इल्म पर पड़ी, पूछा, बेटे तू क्यों मस्जिद में जाकर नहीं पढ़ता, तू यहां इस दरवाजे की चौखट पर बैठा हुआ और यहां किताब का मुताला कर रहा है। तो वह तालिबे इल्म कहने लगा कि मस्जिद में रोशनी का इंतजाम नहीं है, मुझे रोशनी चाहिए पढ़ने के लिए, इस घर के दरवाजे से, इस घर के किवाड़ से रोशनी आ रही है, इस रोशनी में बैठकर मैं अपने सबक को याद करता हूं और अपना मुताला पूरा कर लेता हूं।
सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने कादिमों से कहने लगे कि इस तालिब इल्म के लिए रोशनी का इंतजाम कर दो, इस तालिब इल्म के लिए रोशनी और पढ़ने का इंतजाम कर दो। तो बादशाह सलामत के कादिमीन ने फौरन उस तालिब इल्म के लिए रोशनी के लिए तेल का इंतजाम कर दिए और वह तालिब इल्म ने उस बादशाह के लिए दुआ दे दी। मेरे अजीज दोस्तों, ये वाकिया अर्ज करने और कहने का मकसद ये है कि इन बच्चों को मामूली न समझो, ये तालिब इल्म को मामूली न समझो। ये हाथ उठाते हैं, रब कायनात का अर्श हल जाता है और अल्लाह तबारक व तआला की दुआओं को कबूल फरमा लेते हैं। महमूद गजनवी के लिए उस तालिब इल्म ने यह दुआ कर दी कि ऐ अल्लाह इस बादशाह की जो मुरादें हैं, ऐ अल्लाह इस बादशाह की सारी मुरादों को पूरा कर दे। इधर बादशाह सलामत ने बच्चे के लिए, तालिब इल्म के लिए तेल का इंतजाम, रोशनी का इंतजाम कर दिए। इधर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बादशाह की मुरादों को पूरा करने का इंतजाम कर दिए। बादशाह सलामत घर पहुंचा, महल पहुंचा और बिस्तर पर आराम करने के लिए लेटे तो आपको बादशाह को ख्वाब पड़ता है और ख्वाब में मेरे और आपके आका पैगंबर दो जहां मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं और लाकर ये खुशखबरी देते हैं, महमूद, ऐ सुल्तान महमूद गजनवी, आपको मुबारक हो, आपको आपकी जिंदगी में बरकतें हो, आप सुबुक्तगीन के बेटे, सुबुक्तगीन का नाम भी लेते हैं, ऐ सुबुक्तगीन के बेटे सुल्तान महमूद गजनवी, तुमने तालिबे इल्म की मदद की, तुमने तालिबे इल्म की मदद की, तो मैं और बहुत खुश हूं, अल्लाह तुम्हारी जिंदगी में बरकतें अता फरमाए। सुबह को हजरत सुल्तान महमूद गजनवी उठते हैं क्योंकि उनके दिल में तीन बातें खटक रही थी। एक, मेरे वालिद का नसब क्या है, नसब भी मालूम हो गया, और दूसरी जो बात खटक रही थी कि दुनिया के अंदर सबसे अफसल लोग कौन है, मालूम हो गया कि वो इल्म का इल्म दीन हासिल करने वाले, कुरान के पढ़ने और पढ़ाने वाले अफजल हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत के भी मुश्ताक थे, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत भी नसीब होती है। तो अजीज दोस्तों, ये तालिब इल्म जिसके लिए दुआ करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत इनकी दुआओं को अल्लाह तबारक व तआला कबूल करते हैं और जो लोग इन पर खर्च करते हैं अल्लाह उनके माल के अंदर कमी नहीं लाते, कमी नहीं लाते। हजरत मूसा अला नबीगीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह से हम कलाम होते थे, लोग दुनिया में माल दिए तो माल को जमा करते करते अपनी जिंदगी गुजार लेते हैं। मेरा अजीज दोस्त, माल को जमा करना नहीं, अल्लाह ने माल दिया है तो माल को खर्च करना, खर्च करने से कभी माल कम नहीं, माल कम होता नजर आता है, लेकिन अजीज दोस्तों, जो माल गरीबों पे खर्च होता है, जो माल बेवाओं पे, जो माल यतीमों पे, जो माल पढ़ने पढ़ाने वालों पर और जो माल अल्लाह के राह में खर्च होता है, उस माल हमारे नजरों में कम होता हुआ नजर आता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने खजाने से अता फरमाते हैं। हजरत मूसा अला नबीगीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह से हम कलाम होते, अल्लाह से बात करते। एक मरतबा आप कोए तूर पर जा रहे थे तो एक शख्स आया और आकर हजरत मूसा अला नबीगीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में आया और आकर कहने लगा कि ऐ मूसा, आप अल्लाह से हम कलाम होते हैं, ऐ मूसा, आप अल्लाह से बात करते हैं, आप मेरा पैगाम अल्लाह के सामने पहुंचाइए, मेरी ख्वाहिश मेरी तमन्ना ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी जिंदगी में जितना रिस्क है, मेरी जिंदगी में जितना माल है, मेरी जिंदगी में जितनी दौलत है, अल्लाह रब्बुल इज्जत सारी दौलत सारा रिस्क एकदम इकट्ठा मुझे अता कर दे, ये दरख्वास्त अल्लाह के सामने कर दो ताकि अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी बात की लाज रखते हुए अल्लाह मुझे जिंदगी का सारा रिस्क एक ही दम अता कर दे। तो हजरत मूसा अला नबीगीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज्जत से मिलने और बात करने के लिए कोए तूर पर पहुंचते हैं और इस शख्स और इस साहब का पैगाम भी अल्लाह के सामने पहुंचाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात का लाज रखते हुए उस शख्स को पूरी जिंदगी भर का रिस्क इकट्ठी दे देते हैं।
बकरियां, कुछ गुंडम की बोरियां और जो उसके मुकद्दर में था सारा का सारा एक ही दम अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको अता कर देते हैं। वो शख्स जब दौलत मिल जाती है, बकरियां मिल जाती हैं और उसको और गल्ला मिल जाता है तो वो मिलने के बाद उसको जमा कर कर नहीं रखता, उसको मिलने के बाद जमा कर कर नहीं रखता बल्कि उसको खर्च करता है, खर्च करते ही रहता है। एक मर्तबा हजरत मूसा अला नबीना अलैहि सलातो सलाम चंद दिन के बाद देखते हैं, चलो उस शख्स को देख ले जिसने मुझसे दुआ और अल्लाह से पैगाम भेजा था, वो शख्स का हाल और उसकी कैफियत, किस कैफियत में अपनी जिंदगी गुजार रहा है। हजरत मूसा अलैहि सलातो सलाम आते हैं, देखते हैं वो शख्स को कि वो एक आलीशान बंगला बनाया हुआ है, आलीशान महल बनाया हुआ है और हजारों हजारों लोग उसके दस्तरखान पर बैठे हुए हैं, किस्में किस्म के खाने सजाए हुए दस्तरखान के ऊपर और आने वाले मेहमान उसके दस्तरखान से खा रहे हैं और उसके दस्तरखान से फैजियाब हो रहे हैं और अपने पेट को भर रहे हैं और सारे मेहमानों का वह इस्तकबाल करते रहता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से फिर हजरत मूसा अला नबीना अलैहि सलातो सलाम की मुलाकात होती है कोई तौर पर, तो अल्लाह ताला के सामने हजरत मूसा कहते हैं कि ऐ अल्लाह, जिस बंदे को आपने रिस्क इकट्ठा दे दिया था उसका रिस्क तो बहुत थोड़ा था, वह माल तो बहुत थोड़ा था, खर्च करने पे खत्म हो जाया करता था, लेकिन ऐ अल्लाह उसका माल के अंदर बहुत ज्यादा बढ़ोतरी हो रही है और हजारों हजारों लोग उसके दस्तरखान से खा रहे हैं और फैजियाब हो रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत मूसा अला नबीना अलैहि सलातो सलाम से फरमाया कि ऐ मूसा, उस बंदे ने नफे की तिजारत हासिल कर ली है, ऐ मूसा उस बंदे ने नफे की तिजारत कर ली है और नफे की तिजारत में उसको नफा ही नफा मिल रहा है कि मैंने उस बंदे को उसका रिस्क दे दिया था, उसकी दौलत दे दी थी, उसके पैसे इकट्ठा दे दिया था, लेकिन उस बंदे ने आने वाले भूखों को खाना खिला रहा है, प्यासों को पानी पिला रहा है और अल्लाह के राह में खर्च कर रहा है, मेरे रास्ते में खर्च कर रहा है। जो बंदा मेरे रास्ते में खर्च करता है, जो बंदा भूखों को खिलाता है, प्यासों को पानी पिलाता है, नंगों को कपड़ा पहनाता है, ऐ मूसा, मैं उसके माल में कमी नहीं करता, उसके माल में इजाफा ही इजाफा करता हूं क्योंकि उसने नफे की मुझसे कर ली है। मेरा अजीज दोस्तों, दीन के मामले में अल्लाह ताला ने हमें दौलत अता की है, माल अता की है, तो इस माल को बचाकर ना रखें बल्कि खर्च करें, खर्च करने से अल्लाह तबारक व ताला इजाफा ही इजाफा करते हैं। मैं मुबारकबाद देता हूं हमारे मोहतरम आली जनाब सलमान फयाजुद्दीन साहब एचकेजीएन को कि आपने, अल्लाह ताला ने आपको दौलत और सर्वत से भी मालामाल किया है, तो अल्लाह ने आपको दीन की दौलत से भी आपको मालामाल किया है। जब भी दीन का मामला आता है आप बेदरेक खर्च करते हैं, दीनी मदारिस के मामला हो या किसी गरीब यतीम बेवा मिस्किनों का कोई मामला हो या मस्जिद का मामला हो या दीनी या मिल्ली समाजी कोई खिदमत हो, आप हमेशा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत दिन दुगनी रात चौगनी अल्लाह तरक्की अता फरमाए, अल्लाह ताला इनकी जान की माल की इज्जत की आबरू की अल्लाह हिफाजत अता फरमाए। मैं मुबारकबाद देता हूँ यहाँ के हमारे हजरत मौलाना हाफिज अब्दुल समद साहब को, इन्होंने बड़ी कोशिशें और काविशों के साथ इस इदारे को ऐसे इलाके में चला रहे हैं जहां पर बहुत सारे जराए मिलना मुश्किल है, लेकिन ऐसे इलाके के अंदर लड़कियों का भी इदारा, एक तरफ लड़कों का भी इदारा, वो भी सिर्फ आने और जाने का नहीं बल्कि दारुल इकामा जहां क़याम और ताम के साथ इंतजाम है और बेहतरीन तालीम और बेहतरीन फैसिलिटीज और बेहतरीन अंदाज में तालीम और तरबियत का इंतजाम करते हुए इन बच्चों को इल्म दीन से सैराब कर रहे हैं। मैं इनको भी मुबारकबाद देता हूँ, उनके फर्जंदे अर्जुमंद हजरत मौलाना मोहम्मद अजहरुल हक साहब उस्मानी दामत बरकातुहुल आलिया को मैं मुबारकबाद देता हूँ, इनके वालिदा मुबारक, उनके वालिदा मोहतरमा को भी मुबारकबाद देता हूँ कि आप
ऐसे मौके पर आप अच्छी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। यहाँ कई बच्चियां और बच्चियां इल्म दीन से सराब और मुनव्वर हो रहे हैं और आज के इस मुबारक मौके पर कई बच्चियां कुरान करीम की तकमील की सआदत हासिल कर रहे हैं। मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इन बच्चों की इस इदारे की अल्लाह हिफाजत फरमाए, इसकी जरूरतों को अल्लाह अपने खजाने गैब से मुकम्मल फरमाए। आज से फारिग होने वाले तालिबात इनके वालिदैन को सबको मैं मुबारकबाद का तोहफा पेश करता हूँ और अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस इदारे को चमकाए, इसकी जरूरतों को अल्लाह अपने खजाने से मुकम्मल और पूरा फरमाए। और आज यहाँ जितने मेहमान तशरीफ लाए हैं, तमाम मेहमानों ने अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ तशरीफ लाए हैं, खुसूसन हमारे साथ जो शहर से तशरीफ लाए हैं, इन अहबाब भी आज अपना कीमती वक्त और आप हजरात भी कमाल नगर के कई अतराफ वतनाब के खवातीन यहाँ जमा हुए हैं, हम आप सबके यहाँ जमा होने को मिल बैठने को अल्लाह कबूल फरमाए। इस मौके पर जितनी बातें कही सुनेंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ फरमाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इन बातों पर मुझे और आपको अमल करने की तौफीक और सआदत अता फरमाए। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته